फ्रेंड्स ये हो चुकी है हमारी नंबर प्लेट रेडी। ये स्प्लेंडर के लिए है फ्रेंड्स, जिनको छोटी नंबर प्लेट चाहिए होती है, लाइक हमारी गाड़ी जितनी। इसका साइज़ देख सकते हैं आप, 5 इंची की नंबर प्लेट है फ्रेंड्स। तो इसमें सारे कुछ फीचर हैं, मल्टी कलर प्लस इंडिकेटर और ब्रेक लाइट। मैं आपको चला के दिखा देता हूँ। तो इसके अंदर 5 वायर्स हैं, देख सकते हैं आप। ये 2 मेन है और ये 3 जो है इंडिकेटर ब्रेक लाइट की हैं। मैं आपको चला के दिखाता हूँ किस वायर का क्या काम है। सो ये नंबर प्लेट होगी हमारी स्टार्ट। इसमें देख सकते हैं आप 3 कलर शो कर रहे होंगे, RGB, रेड, ब्लू, ग्रीन। इसमें ये रिमोट है इसका। इसमें जितने भी कलर दिए गए हैं फ्रेंड्स सारे कर सकते हैं, और ये 4 एक्स्ट्रा मोड हैं जो कि बहुत कूल है। तो अभी मैं आपको चला के दिखा देता हूँ कैसे कैसे वर्क करेंगे ये। तो जैसे कि आपने कोई कलर सिंगल रखना हो तो सिंगल भी रख सकते हैं। इसमें से ब्लू रखना चाहता हूँ तो ब्लू। मैं थोड़ी लाइट कम कर देता हूँ। सो अब आप देख सकते हैं। सो इसमें सिंगल कलर की भी ऑप्शन है, जो आप कलर करना चाहो वो कर सकते हो। जैसे कि मैं इसमें ग्रीन करना चाहता हूँ, ग्रीन हो जाएगा। रेड करना चाहता हूँ, रेड हो जाएगा। और इसमें एक बहुत कूल फंक्शन है जो फेड का है, जो ऑटोमेटिक कलर चेंज होते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं स्क्रीन पर, ये ऑटोमेटिक कलर चेंज हो रहे हैं। सो देख सकते हैं आप, ऑटोमेटिक कलर चेंज होता है कुछ टाइम के बाद। ऐसे ही इसमें काफ़ी सारे फीचर्स हैं। एक ये फीचर है इसका फ्लैश मोड, जो कि आप देख सकते हैं। इसकी स्पीड कम ज़्यादा भी कर सकते हैं आप रिमोट की मदद से। तो इस पर हमने काफ़ी स्पीड रखनी हो तो इसकी स्पीड काफ़ी तेज़ और हल्के भी हो जाती है। और अब आ जाते हैं इसके नीचे वाले फीचर्स के ऊपर। सो सबसे पहले इंडिकेटर ऑन करके दिखा देता हूँ मैं। सो ये है इसका इंडिकेटर। ये जब आप इंडिकेटर दोगे तो इंडिकेशन करेगा। ऐसे ही है इसका दूसरा इंडिकेटर। और थर्ड आ गई इसकी ब्रेक लाइट, जो कि हाई ब्रेक पे ऊपर काम करेगी। तो अब मैं सारी प्लेट को इसको कंप्लीट चला देता हूँ। इंडिकेटर, ब्रेक लाइट्स एंड एक्स्ट्रा लाइट्स जो भी हैं इसके अंदर। तो इसका मैं फीड वाला मोड या फ्लैश वाला मोड लगा के दिखा देता हूँ आपको। इसकी स्पीड स्लो कर देता हूँ थोड़ी सी, देख सकते हैं आप। किसी को भी बनवानी रहेगी बाइक के लिए तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो बाई चांस आपने इसके कलर अक्षर बंद करने हो तो उसका भी ऑप्शन है, इस पर ऑफ कर सकते हैं आप। सो ऑफ करने के बाद ये कुछ ऐसी लगेगी।